जर्मन शेपर्ड, ये दोनों डॉग ब्रीड ही एकदम अलग है। इनके कैरेक्टरिस्टिक्स, इनका नेचर, इनका जो एबिलिटीज़ है वो सभी अलग है। अगर हम बात करने जाए कि एक बहुत ही अच्छे गार्ड डॉग की, तो जर्मन शेपर्ड से बेस्ट गार्ड डॉग शायद ही कोई हो इस कैटेगरी में। लेकिन अगर हम बात करें एक परफेक्ट फैमिली डॉग के बारे में, तो लैब्राडोर रिट्रीवर उसमें भी बहुत ही ज़्यादा अच्छे हैं। लैब्राडोर रिट्रीवर काफ़ी फ्रेंडली होते हैं, जो उन्हें फैमिलीज़ के साथ रहने में काफ़ी हेल्प करता है। अगर आपकी फैमिली चाहे जितनी